हेलो मानस, कैसे हो आप? ठीक हो मैम। कैसे हो आप? ठीक हो मैम। कितने दिन हो गए सर्जरी को? 18 डेज हो गए सर। ओके। इतना तक ही आता है मैम। हम्म। हाँ। स्ट्रेट। अभी मोड़ो। दोनों को। एक। ठीक है, स्ट्रेट। ऊपर ले जाके 10 सेकंड होल्ड करना है आपको। तो जहां जब छो फिर से कीजिए मानस जी। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। रिलैक्स। फिर से। रिलैक्स। फिर से। रिलैक्स। एंड रिलैक्स। धीरे धीरे। फिर से उठाइए। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। फिर से। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। धीरे छोड़ना है, धीरे, अचानक से नहीं छोड़ना है। ओके मैम। ठीक है। हाँ, तो ये एक्सरसाइज स्टार्ट करोगे आप सेम 10 रिपीटेशन 3 सेट्स। 1 2 3 4 5 एंड रिलैक्स। आराम से, आराम से। हाँ, फिर से उठाएंगे। लेग घुटने तक उठाना है, इतना ज्यादा नहीं उठाना है, घुटने तक रखो, दूसरे लेग के घुटने तक ऐसे। हाँ। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। आराम से, कमर नीचे, लेग नीचे। फिर से। धीरे से करना है मानस जी, धीरे से करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। हाँ। रिलैक्स। फिर से ट्राई करो आराम से। हाँ। 1 2 3 4 9 10। रिलैक्स। हाँ। हाँ। 1 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। फिर से आप। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। रिलैक्स। फिर से आप।
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 relax. Bye bye. बाय। Okay.